بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. مدهوش نہیں بیدار ہے ہم، مدهوش نہیں بیدار ہے ہم، ہر آہٹ پر تیار ہے ہم، ہر آہٹ پر تیار ہے ہم، سمجھے نہ کوئی غافل ہم کو، سمجھے نہ کوئی غافل ہم کو، وطن کے پہرے دار ہیں ہم، سمجھے نہ کوئی غافل ہم کو، وطن کے پہرے دار ہیں ہم. قابل صد احترام حضرات علماء کرام، معزز اساتذہ کرام اور ہمارے دو بزرگ حضرات حاجی الطاف احمد صاحب اور حاجی عبدالقیوم صاحب اور دیگر بیلا دہگاؤں پاٹن سے اور بھاتی سرسنہ سانگڑی وغیرہ سے آئے ہوئے نوجوان اور عزیز طلبا کرام، ہمارے اساتذہ کرام کی قربانیاں ہیں. یقیناً اتنا بڑا اسٹیج سجانا اور اس کی تیاری کرنے میں کافی وقت لگتا ہے اور قربانیاں بھی ہیں. اللہ تعالیٰ ان حضرات کی قربانیوں کو بے انتہا قبول فرمائیں، اور اس سب کے باوجود بھی ان کی یہ قربانی بھی ہے کہ وہ اپنے مہمانوں کا استقبال بھی کرتے ہیں اور اپنے مہمانوں کو کرسی دے کر خود نیچے بیٹھنے کی قربانی یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے. اور اس وقت جو مدارس بند ہیں اور اسکول تعلیم گاہیں بند ہیں، اس کا بڑا افسوس آپ کو بھی ہے، ہم کو بھی ہے اور ہونا بھی چاہیے، کیونکہ سب سے زیادہ نقصان اس چیز کا ہوا ہے، وہ تعلیم کا ہوا ہے. پوری صرف ملت اسلامیہ نہیں بلکہ ملک میں رہنے والے تمام ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائیوں کے سب کا نقصان ہوا ہے، اور اس کی بھرپائی بہت مشکل مسئلہ ہے. لیکن اس بات کا احساس ہے کہ اسکول کی تعلیم والے اسکول کی ڈگریاں دے سکتے ہیں. کوئی ففتھ کلاس میں ہے تو اسے پاس کروا کر سکس کلاس میں اسے آگے بڑھا سکتے ہیں، کسی کا نائنتھ ہوا ہے تو اسے ٹینتھ کی ڈگری لے سکتے ہیں. لیکن ہم مدارس والے کیا کریں؟ اگر کسی کے پانچ پارے ہو گئے تو ہم ان کو دس پارے ہو کر کہہ کر بتلا نہیں سکتے، اور کسی کے بیس پارے ہو گئے تو ہم اس کو حافظ قرآن نہیں کہہ سکتے، اور عالم کورس میں اگر کوئی اول میں ہے تو اسے دوم میں نہیں کہا جا سکتا، چونکہ یہ ایک مستقل میدان ہے محنت کا، اور اس کا خلا ایک بہت بڑا خلا ہے، اس کی بھرپائی بہت مشکل ہے. لیکن چونکہ ہم عزم مصمم رکھتے ہیں اور ہم ان روحانی باپ کی اولاد ہیں، جیسا کہ ابھی مولانا مبشر صاحب نے بتایا ہے کہ بہت ساری قربانیاں ہمارے علماء کرام کی شامل ہیں. آج بھی ہندوستان کے کونے کونے میں، چپے چپے میں آپ جا کر دیکھیں گے
और इंसाफ पसंद हिंदुओं से पूछेंगे कि हिंदुस्तान की आजादी में सबसे ज्यादा किसका किरदार रहा है, तो 80% किरदार मुसलमानों का रहा है। फिर भी नामो निशान दूर दूर तक नहीं आता, जब खून की जरूरत पड़ी तो सबसे पहले लहू हमारा बहा है, फिर भी आज ये अहले वतन कहते हैं कि ये वतन हमारा है तुम्हारा नहीं। ऐसे मौके पर शमे नूरे रुखे अहमद पे पिघलना सीखो, शमे नूरे रुखे अहमद पे पिघलना सीखो, आतिशे उल्फते महबूब में चलना सीखो, बेकरारी से मोहब्बत में मचलना सीखो, कूचे यार में कुछ इस तरह चलना सीखो, बांधकर सर पर कफन घर से निकलना सीखो, बांधकर सर पे कफन घर से निकलना सीखो, हैदरी पहन लो और तीर चलाना सीखो, हो जवां मर्द तो कुछ करके दिखाना सीखो, हो जवां मर्द तो कुछ करके दिखाना सीखो, अज़्म रखते हो तो मैदान में आना सीखो, राह में राह मौला में घर बार लुटाना सीखो, अज़्म रखते हो तो मैदान में आना सीखो, राह मौला में घर बार लुटाना सीखो, पहले शब्बीर बनो नानोपी बनो हुसैन अहमद मदनी बनो फिर कटाना सीखो। ये वक्त की अहम नजाकत है और तारीख है, और दारुल उलूम देवबंद अगर न होता और दारुल उलूम देवबंद के उलमा इकराम की कुर्बानियां न होती, न ये दारुल उलूम अज़ीज़िया होगा, न दारुल उलूम अज़ीज़िया में तलबा पढ़ते, न हम और आपके सरों पर टोपियां सजीवी नजर आती, न मसाजिद होते और न मंदिरें होती, बल्कि अंग्रेजों ने जो कब्जा किया है, और ये कोई एक दो साल की जंग नहीं है, इस कोरोना की जंग से दो साल में हम लड़कर मायूस हो गए, थक गए, और अभी जंग जारी है, बाकी है, पता नहीं कब तक चलेगी, लेकिन वहाँ एक दो साल का मसला नहीं और तीन चार साल 20 साल का मसला नहीं, 200 साल तक जंग आजादी लड़ते रहे और अंग्रेजों से मुकाबला करते रहे और अंग्रेजों को बताते रहे कि ये हिंदुस्तान हमारा वतन है और इस वतन के लिए हम तन मन धन सब कुछ लगा सकते हैं, और उसी वतन को कायम करने के लिए उलमाए देवबंद की एक जमात ऐसी तैयार हुई कि जिस जमात ने अपना सब कुछ लगा दिया, अपने बीवी बच्चों को कुर्बान कर दिया, और क्यों ना होती ऐसी जमात, इसलिए कि उस जमात की बुनियाद और उस दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद एक ऐसे अल्लाह वाले से रखी गई। हजरत नामोपी रहमतुल्लाह अलैह ने ये इरादा किया है कि मैं आज दारुल उलूम की बुनियाद ऐसे शख्स से रखवाऊंगा, ऐसे शख्स से और ऐसे शख्स के हाथों से ईंट रखवाऊंगा जिसका कबीरा गुना, जिसके तसव्वुर में, जिसके जहन में कबीरा गुना आना तो दूर की बात है, सगीरा गुना का तसव्वुर भी उसके दिल से न गुजरा, सगीरा छोटे गुना का तसव्वुर भी उसके दिल से न गुजरा, ऐसे अल्लाह वाले से उन्होंने बुनियाद रखी, और उनका नाम तारीख की किताबों में मुन्ने शाह रहमतुल्लाह अलैह के नाम से याद किया जाता है। और उस वक्त की एक जमात ऐसी तैयार हुई और किसी अल्लाह वाले ने उनकी मुखालिफत नहीं की, और दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद मुल्ला महमूद और मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह, एक उस्ताद महमूद नामी और एक शागिर्द महमूद नामी, और बैठने के लिए कोई इमारत नहीं और दरसगाह लगाने के लिए नीचे बैठने के लिए कोई चटाई नहीं, कोई तकिया नहीं, कोई बिस्तर नहीं, एक अनार के दरख्त के नीचे पढ़ाने वाला महमूद बैठा है और पढ़ने वाला महमूद बैठा है। अंदाजा लगाइए कैसी कुर्बानियां इनकी होगी। और जब यह मसला पेश आया और बुनियाद रखी गई और इस तरीके से कुर्बानियां पेश की गई, तो अंदाजा लगाइए फिर वो महमूद उल हसन जिसे आज दुनिया शेखुल हिंद के नाम से याद करती, जिनकी कुर्बानियां बड़ी तवील, आप अंदाजा नहीं कर सकते इनकी कुर्बानियां क्या है। और ऐसे तकवे के लोग थे और ऐसे तकवे और पाकीज़गी उनके अंदर थी, उसी दारुल उलूम देवबंद
हजरत मौलाना मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन कांदलवी रहमतुल्लाह अलैह वो तक्वे के इतने माहिर थे और ऐसा अल्लाह ने इल्लाहियत उनके दिल में रखी थी कि आज सुनकर मेरे और आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये नवाब भोपाल और नवाब रामपुर और जितने नवाब उस इलाके के होते थे वो आपस में बैठ कर गप्पे मारते थे और आपस की गुफ्तगू होती थी तो उस वक्त ये कहा जाता था कि तेरी कमाई हराम है तेरी कमाई हलाल है तो वो नवाब ये कहते थे कि मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन को खिलाकर देख लो अगर उसके हाजमा उसको हजम हो गया तो तेरी कमाई हलाल है अगर उसने उल्टी कर दी तो तेरी कमाई हराम है। तक्वे के आलम है यहाँ पर हमें फखर है हम उलमाए देवबंद का नाम लेते हैं और उनकी रूहानी औलाद है। यही मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन रहमतुल्लाह अलैह जब दिल्ली से कांगड़ा का सफर कर रहे थे तो कैसे हालात से गुजरे उस जमाने का सफर तो ऐसा नहीं था और ऐसे गाड़ी वगैरह नहीं थे बैलगाड़ी से टांगे की शक्ल में होती थी घोड़ा गाड़ी होती थी उस पर बैठकर सफर किया करते तो उन्हें किसी ने बता दिया कि जिस गाड़ी पर आप दिल्ली से कांदला तशरीफ ले जा रहे हैं ये गाड़ी सूदी कारोबार करने वाले की है। जैसे ही उन्हें उसने बता दिया गाड़ी चलाने वाले ने तो आप पेशाब के बहाने नीचे उतरे और फिर पेशाब से फारिग होकर गाड़ी वाले से कहने लगे कि भाई मेरे पैर बहुत अकड़ गए हैं चलो पैदल चलते हैं। वो गाड़ी वाला कहता है मुल्ला जी मैंने पहचान लिया है कि मैंने जब से आपको बताया है कि इस गाड़ी वाले का कारोबार सूदी कारोबार है तो आपने बैठना क्या आप इस गाड़ी से उतर गए अब मुझे यकीन है कि आप गाड़ी पर बैठेंगे नहीं सवारी। फिर आप कहते क्यों नहीं कि मैं वापस चले जाऊं तो उस मौके पर हजरत मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि कहीं तू ये कहना बैठे कि मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन झूठा है दिल्ली से कांदले तक का मुझे कहा है और दरमियान में रवाना कर दिया कहा हजरत अगर आपके पैदल जाने का ही इरादा है तो फिर मुझे लौटा दीजिए। तो हजरत मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन साहब ने किराया दिया और उसे वापस लौटाया किराया भी दिया गाड़ी पर भी नहीं बैठे और गाड़ी वाले को वापस लौटा दिया। ये तकवे का और एक मर्तबा कांदले से तहली तशरीफ ले जा रहे उसी टांगे वाले से गुफ्तगू हुई और उसे सामान दिखा दिया कि एक मैं आदमी हूं और ये मेरा एक सामान है इस सामान के साथ आप किराया तय कर दीजिए कितना किराया है। तो उस गाड़ी वाले ने किराया तय कर दिया बात हो गई। थोड़ी ही देर के बाद एक शख्स दौड़ता हुआ आया और हजरत से कहने लगा हजरत मेरा एक खत है दिल्ली पहुंचाना है एक खत की क्या हैसियत है जेब में रह जाता है एक खत और एक खत कहीं पर भी रख सकते हैं उसकी कोई हैसियत नहीं है। वो खत देने वाला जान पहचान का आदमी था और शागिर्दों में था मुरीदों में था। हजरत ने फरमाया कि देखो भाई टांगे वाले से मेरी बात हो चुकी है और मैंने सारा सामान बता दिया है मैं उसकी इजाजत के बगैर और उसकी मर्जी के बगैर एक आम का कागज का टुकड़ा भी लेकर उसकी गाड़ी में बैठना गवारा नहीं कर एक कागज का टुकड़ा भी लेकर बैठना गवारा नहीं कर। अल्लाह हू अकबर ये हमारे उलमाए किराम की कुर्बानियां ये जिद्दोजहद और ये कोशिशें अल्लाह करे कि हमें वो मुकाम नसीब हो जाए और हम भी गर्चे के हम उनके जूतियों के धूल के बराबर नहीं है लेकिन अज़्म है कि अल्लाह हमें भी ऐसा बनाए और तन मन धन की बाजी लगाने वाला और अपने मुल्क को मिल्लत के लिए अपने आप को मिटाने वाला बनाए। और इल्म की रोशनी में हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने 1300 किताबें अपने हाथ से लिखी 1300 किताब और ऐसे माहिर इल्म थे कि उनका कोई हाथ नहीं पकड़ सकता। आज भी उलमाए किराम तलबाए किराम अगर उनकी किताबें पढ़ते हैं तो इल्म में इजाफा होता है। एक मर्तबा एक नजूमी आया आपके पास नजूमी कहते हैं कल की बातें बताने वाला तो वो नजूमी आया उसने कहा हजरत मैं कल की बात बताता हूं
हजरत ने मुरीदों ने कहा कि चलो हजरत के पास ले आते। हजरत ने पूछा अच्छा आप कल की बात बताते हैं। ठीक है। एक घोड़ा रखा हुआ था हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के पास। एक घोड़ा उठाया कहा बताइए घोड़ा तेरे सर पर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। क्या पूछ रहे हैं? कल की बात बताने वाले से पूछ रहे हैं बता ये घोड़ा तेरे सर पर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। अब वो सोच में पड़ गया अगर नहीं पड़ेगा कहूंगा तो जोर से मार देंगे, पड़ेगा कहूंगा तब भी परेशानी में। दोनों तरफ से फंस गया। उलमा तो इसी तरीके से फैसले करते हैं। कहा हजरत ये तो नहीं जानता, हजरत ये घोड़े के बारे में तो नहीं जानता। कहा बेवकूफ हट यहां से निकल, जो घोड़े के बारे में नहीं जानता वो कल के बारे में क्या बता सकता है। ये हमारे हमारे देवबंद का मिजाज, ये उनकी कुर्बानियां थी। और आज हम कबूतर वाले के पास जाते हैं, फुला के पास जाते हैं और कबूतर चिट्ठी निकालता है उन्हें नापाक बिन उसला और खुद उन्हें अपने रिस्क की चक्कर में वहां बैठा हुआ रहता है। उसके पास जाके पूछते हैं कल क्या होगा, मेरे घर में क्या हो रहा है, क्यों ऐसा हो रहा है। ये एक अजीब और गरीब बात है जो हमारे माशरे में आ गई है। बहरहाल इससे हम सबको रुकना चाहिए और इस ऐसे अकीदे से बचना चाहिए। अगर कोई परेशानी लाहक होती है तो कुरान का हुक्म यह है कि दो रकात नफल नमाज पढ़ो और अल्लाह से दुआ मांगो, अल्लाह मसाइल को हल कर देते हैं। और अब आगे चलते हैं कि इन अंग्रेजों का मुकाबला इन्होंने कैसा किया। सन 1752 से ये जंग शुरू हुई। अंग्रेज धीरे धीरे इस मुल्क में आना शुरू किए, कंपनियों को खरीदा गया और बंगाल में और इसी तरीके से मैसूर में और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ कोनों में, बंबई में, दिल्ली में और कश्मीर वगैरह के इलाके में अपनी जायदादें खरीदना शुरू की। ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से उन्होंने कंपनी शुरू की और धीरे धीरे जब वो मालदार हो गए और माल उनके पास आ गया तो फिर अब उलमा पर, चूंकि उन्हें एक शख्स ने बताया कि अगर तुम्हें हिंदुस्तान को आजाद करना होगा और हिंदुस्तान को अपने कब्जे में लेना होगा तो तुम इन उलमा को खत्म करो और इन उलमा को खत्म करेंगे तो फिर हिंदुस्तान आजाद होगा। और वो उलमा कैसे थे? एक शख्स ने कहा कि क्या बात है, ये लोग इंसान थे। हकीकत में अल्लाह ने उनको वो बहुत बड़ा मकाम अता फरमाया था। हजरत महमूदुल हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह जो दारुल देवबंद के सबसे पहले शागिर्द है वो माल्टा की जेल में कैद है, बुढ़ापे की उम्र को है। अब उन्हीं के साथ हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी नवरल्लाहु मरकदहु भी जेल में है। और कहते हैं तारीख लिखने वाला ये तारीख लिखता है कि जेल में कभी 18-18 क्विंटल 20-20 क्विंटल खड़े खड़े चक्की से आटा पीसना पड़ता था। आटा पीसते थे, काम ऐसे किया जाता था। और उस वक्त जो हजरत मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह थे वो बुजुर्गों की उम्र को पहुंच चुके थे तो उनके शागिर्द जो हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह थे वो देखते थे कि मेरे उस्ताद मोहतरम, मेरे शेख और मेरे मुरब्बी इतनी मेहनत करते हैं, 18-18 क्विंटल जवारी गेहूं और इसी तरीके से जौ वगैरह पीसते हैं तो क्यों ना मैं इनकी खिदमत करूं, जेल में क्या खिदमत कर सकता हूं। रात में सो रहे हैं और सोते सोते एक लोटे में पानी लिया और बिस्तर में लेट गए और अपने पेट के नीचे लगा लिया ताकि हजरत अगर तहज्जुद के वक्त उठेंगे, बुजुर्ग की उम्र को पहुंच चुके हैं, बुढ़ापा इन्हें पहुंच चुका है, अगर इनको गर्म पानी मैसर नहीं आता तो कम से कम ठंडा पानी भी मैसर ना आए तो उसके लिए हजरत ने देखा कि हुसैन अहमद मदनी एक चादर ओढ़ा हुआ है और एक लोटा लिया हुआ है, औने सो रहा है। पूछा हुसैन क्यों ऐसा सो रहे हो, क्या तकलीफ है, जल्दी आराम कर लो और सुबह फिर उठना है, फिर तुम्हें चक्की पीसने लगाया जाएगा तो इसलिए तुम आराम कर लो। तो कहते हैं हजरत मैं आराम तो कर रहा हूँ, फिर ये मचलने की आवाज क्यों आ रही है, बेचैन क्यों है, तो बेकरार क्यों है। उस सवाल के जवाब में हजरत हुसैन अहमद मदनी नवर अल्लाह मरकदहु ने फरमाया, क्या फरमाया, तारीख के औराक में लिखे जाने वाली बात है, फरमाया हजरत आप इस उम्र को, बुढ़ापे की उम्र को आजादी की खातिर जेल में आ गए हैं, आपकी कोई खिदमत नहीं कर सकता, आप तहज्जुद में उठते हैं और सख्त सर्दी है, ऐसे सर्दी के आलम में
गर्म पानी की आपको जरूरत है, फिर भी आप मुल्क और मिल्लत के लिए कुर्बानी दे रहे हैं, तो मैं चाह रहा हूं कि हुसैन अहमद मदनी आपकी खिदमत कर लूं और आपकी खिदमत की खातिर ये लोटा पेड़ के नीचे लगा लिया हूं ताकि ये पानी गर्म हो जाए रात भर और आप जब तहज्जुद में उठे तो आप इससे वजू कर ले और आप वजू करके तहज्जुद पढ़ेंगे और तहज्जुद में कुरान पढ़ेंगे तो मेरा बेड़ा गर्क हो, मेरा बेड़ा पार हो जाएगा और मैं दुनिया में भी कामयाब हो जाऊंगा और आखिरत में भी कामयाब हो जाऊंगा। कुरान की तिलावत कहां कर रहे हैं, तहज्जुद कहां पढ़ रहे हैं, जेल में। आज जरे से लॉकडाउन में मेरी और आपकी नमाजों का क्या हाल था, फिर हम कैसे इस मुल्क को आजाद कर सकते हैं और कैसे इस मुल्क के खातिर तन मन धन की बाजी लगा सकते हैं, जरा सोचने और गौर फिक्र करने की बात है। और ऐसे ही जब ये लोग जेल में काम कर रहे हैं और जेल में क्या इनके ऊपर हालात पेश आ रहे हैं, जेल के एक ऑफिसर ने हजरत मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाही अलैह से एक फतवा लिखाने के लिए कितना जुल्म किया है। तुर्की के जो मुसलमान रहते थे उन तुर्की मुसलमानों के लिए हजरत मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाही अलैह से फतवा लिखाना था और फतवा क्या था कि आप तुर्की मुसलमानों को काफिर लिख दो, आप तुर्की मुसलमानों को काफिर लिख दो। क्यों? वहां पर भी उन्हें जंग करनी थी, इसलिए कि खिलाफत उस्मानिया कायम थी और सब खिलाफत उस्मानिया की ईंट से ईंट बजाना चाहते थे। जब यह मसला आपने फरमाया कि मैं नहीं लिख सकता तो उन्होंने फरमाया अगर ये नहीं लिखता है तो तुझे ऐसी सजा दी जाएगी। तो सजा कैसे दी जाती है? हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी नब्बरल्लाहु मरकज़हू फरमाते हैं जब हजरत का विसाल हुआ, हजरत का इंतकाल हुआ और दिल्ली में आपको गुसल दिया जाने लगा तो गुसल देने वाले लोग देख रहे हैं कि आपके कमर में गोश्त बिल्कुल नहीं है और काले काले निशानात पड़े हुए हैं। तो हजरत से हुसैन अहमद मदनी नवरल्लाहु मरकज़हू से किसी ने पूछा कि हजरत ये क्या बात है, क्यों कमर पे काले काले निशानात पड़े हैं, क्या कहीं इनको चोट लगी है? तो हजरत ने फरमाया चोट की कुछ नहीं है, लगातार इनसे तुर्की मुसलमानों के बारे में कुफ्र का फतवा न लिखने पर 8-8 दिन तक लगातार इनकी कमर पे घोड़े लगाए जा रहे थे। 8-8 दिन तक मिलाना एक के बाद एक अंग्रेज। इस तरीके से वो कुर्बानियां आपने पेश की, तारीख में ये कुर्बानियां लिखे जाने के काबिल है। यकीनन ये जश्न आजादी मनाना, झंडे लहराना और झंडे के मौके पर मिठाई का तकसीम कर देना और मिठाई खा लेना ये आसान काम है, लेकिन इस तारीख को याद रखना और उस तारीख के मुताबिक अपने आप को पेश करना ये एक बहुत बड़ा मुश्किल काम है। मौलाना अबुल कलाम आजाद का नाम लेते हैं और आज बहुत सारी जगहों पर तो मौलाना अबुल कलाम आजाद की तस्वीर भी हटाई गई है, बहुत सारी जगहों पर रखते हैं, बहुत सारी जगहों पर नहीं रखते हैं। उन्हें याद दिलाना चाहिए जिनकी तस्वीर तुमने निकाला है उनकी कुर्बानियों से तुम वाकिफ नहीं है। यही मौलाना अबुल कलाम आजाद जो तालीमी मिनिस्टर थे और जिनकी बहुत सारी कुर्बानियां थी, अंग्रेज ने इनको भी जेल में डाल दिया। किस लिए? सिर्फ आजादी का नारा बुलंद करने के लिए। तो जब जेल में चले गए और बहुत दिन हो गया, घर से खत आता है बीवी का और ये कहते हैं कि मेरा आखिरी वक्त है, अब शायद तुम्हारी हमारी मुलाकात नहीं होगी। मुझे मालूम है कि आप जेल में हैं, मुल्क और मिल्लत के लिए आप कुर्बानी दे रहे हैं, लेकिन मेरी ख्वाहिश यह है कि मैं मेरे शोहर का आखिरी दीदार करूं, तबीयत नासाज है और मैं अब जब मैं हूं अल्लाह के वास्ते आप आ जाए, मेरे दिल को सुकून हो जाएगा कि मरते मरते मैं आपका दीदार कर लूं, ये मेरी ख्वाहिश। क्या जवाब लिखते हैं, कैसी तारीख है? और मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाही अलैह जवाब लिखते हैं, फरमाते हैं कि अगर तेरा आखिरी वक्त है तो खूब इस्तग़फ़ार कर, कलिमे तैयबा की कसरत कर, अल्लाह से माफी मांग ले पिछली जिंदगियों की और जो भी गुनाह हुए माफी मांग ले और कलिमे तैयबा कसरत से पढ़ते रहे, इस हाल में तेरी मौत हो जाए और मैं तो दुनिया में तेरे मिलने की खातिर अंग्रेजों से अपनी जमानत की भीख नहीं मांगूंगा।
था, आज अगर मुलाकात मफसूल होगी, दुनिया में मुलाकात नहीं होगी तो आखिरत में हौज़े कौसर में तेरी और मेरी मुलाकात होगी, लेकिन इस मुलाकात की खातिर मैं अंग्रेजों से जमानत की भीख नहीं मांग सकता। ये हमारी कुर्बानियां हैं। क्या इन कुर्बानियों को जानना जरूरी नहीं है? हम जश्न आजादी यूं समझ लेते हैं कि आजादी है बस आजादी। तमाम तलबा इकराम जो यहां तशरीफ फरमाए, मैं अपने दिल के गोशे से उनसे गुजारिश कर रहा हूं, ये वक्त वो है, एक लम्हे के लिए मेरा और आपका वक्त जाया ना हो। मुल्क और मिल्लत को फिर से मौलाना अबुल कलाम आजाद की जरूरत है, मौलाना हुसैन अहमद मदनी की जरूरत है, मौलाना नानकवी की जरूरत है, कारी तैयबुल इस्लाम की जरूरत है और बड़े बड़े अकाबिर उलमा की जरूरत है जिन्होंने सब कुछ कुर्बान करके अपने वतन को बचाया है, जेलों में रहकर सब कुछ किया। अरे मौलाना हुसैन अहमद मदनी नवर अल्लाह मरकदहु, जिनके आज भी जानशीन मौजूद है, हजरत मौलाना सैयद अरशद मदनी नवर रहमतुल्लाह अलैह और उनके और एक लड़के हजरत मौलाना सैयद असरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह, ये वफात पा गए, और फिर उनके छोटे लड़के हजरत मौलाना असजद मदनी दामत बरकातहुम, ये दोनों फरजंदान अभी मौजूद है और उनकी नस्लें भी है, उनका खानदान भी है, जो जमीयत क्या पूरा कास संभाले हुए है। तो बहरहाल ये हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी नवर अल्लाह मरकदहु, इनके घर से 11 जनाजे निकल गए, अभी आप जेल में हैं। और जब वालदा की वफात हुई तो ऐसे वक्त में खत आता है कि देखो घर से 11 जनाजे निकल गए, अब मां तुम्हारी बीमार है और तुम्हें बहुत याद करती है और वह चाहती है कि आखिरी वक्त में बेटे का दीदार कर ले, इसलिए आप जहां आप जेल से जमानत लेकर आ जाए। हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी नवर अल्लाह मरकदहु भी यही जवाब देते हैं और कहते हैं कि मेरी जान और मेरा माल और जो कुछ भी है इस वक्त सब कुछ मेरी माँ का है, मेरी माँ की तरबियत का असर है, मेरी माँ पे मेरी जान कुर्बान, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर उससे कहीं ज्यादा कुर्बानी मैं देने के लिए यहाँ आया हूँ। मैं मेरी माँ का आखिरी दीदार नहीं कर सकता, ये मुझे यकीन है, इसलिए कि मैं अंग्रेजों से भीख नहीं मांगूंगा जमानत की, कल कयामत के दिन मैं अल्लाह के सामने हाजिर हो जाऊंगा और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वालों में मेरा शुमार होगा और मैं वहां देखकर ये कहूंगा कि मेरी जिंदगी का मकसूद यही था कि ऐ अल्लाह के नबी, मैं आपकी खातिर जेलों में रह रहकर 11 जनाजे मेरे घर से निकले हैं, आखिर में मेरी माँ का दीदार भी नहीं हो सका, उसी दीन के खातिर मैं लड़ता रहा, यह कहकर मैं अपना हक जता दूंगा अल्लाह के नबी से। ये कुर्बानियां, इसलिए आज दारुलूम में आए हैं जितने भी लोग आए, हकीकत में ये कुर्बानी है और इसको जानना जरूरी है। और इतना ही नहीं, उससे कहीं ज्यादा हजरत मौलाना जाफर खानेसी रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े मालदार और जमींदार आदमी थे, और जब इन्होंने हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर बैत किया, बैत किस बात का कि मैं अंग्रेजों से जिहाद करूंगा, तो जैसे ही मालूम हुआ इनकी सारी जमीना, इनके सारे जमीना कब्जे में ले लिए गए और इनके घर को जाकर इनकी नौजवान बच्चियों के कालर पकड़कर घर से निकाल दिए गए, उनके सामने उनकी बीवी को एक बाल घसेटते हुए उनको घर से बाहर निकाल दिया, बाल पकड़कर घसेटते और उनकी इज्जतों को नीलाम कर दिया। ये हजरत जाफर खानेसी रहमतुल्लाह अलैह। और इतना ही नहीं, मौका क्या था और क्या समझते थे कि जब ये लोग वहां पहुंचे हजरत जाफर खानेसी रहमतुल्लाह अलैह, तो उससे पहले दो उलमा इकराम वहां मौजूद थे, एक हजरत मौलाना हमीदुल्लाह साहब पटनी रहमतुल्लाह अलैह और एक मौलाना यहिया साहब सूरती रहमतुल्लाह अलैह, ये दोनों बुजुर्ग वहां मौजूद थे। जब देखा अंग्रेज कितना काम लेते थे, माल्टा की जेल से लाहौर की तरफ हमें ले जाया जा रहा है और फांसी का फंदा हमारे लिए तय हो चुका है और 18-18, 20-20 किलो वजनी जंजीरें हमारे पैरों में जकड़ दी गई है और हम आगे आगे जा रहे हैं, अंग्रेज कोड़ा लिए हुए हमारे पीछे पीछे आ रहे हैं। ऐसे वक्त में जब नमाज का वक्त हो जाता था
तो हम तीनों मशवरा कर लेते थे और जमीन पर बैठ कर तयम्मुम कर लेते थे। जब बैठते तो अंग्रेज बैठने नहीं देता, पीछे से कमर पर घोड़ा लगाता, लेकिन फिर भी तयम्मुम करते, नमाज की नियत कर लेते और नमाज पढ़ते रहते। जब सजदे में जाते तो सजदे में सुभान रब्बी अलआला कहने के हम कहते रहते, इधर से हमारी कमर पर घोड़े लगते रहते। और उस सजदे में हमें इतना मजा आता था कि 40-40 कोड़े हमारे कमर पर बरसते रहते थे, लेकिन सुभान रब्बी अलआला की तस्बीह हमारी जुबान से निकलते रहे। मौलाना जाफर तानिसी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, खुदा की कसम मेरी जिंदगी में मैंने अपनी नमाज में 3-5 मरतबा सुभान रब्बी अलआला कहा, लेकिन उस मौके पर 40-40 मरतबा सुभान रब्बी अलआला की तस्बीह पढ़ी। आज भी उन दिनों की तमन्ना मेरे दिल में है, ऐ काश फिर वो दिन मिल जाए। ये कुर्बानियां, ये जंगे आजादी है, ये जश्न आजादी है। किसने कह दिया कि फुलाने, हमने कब तफसील से इन बातों को सुना। आज आप वक्त निकाल के आए हैं, अल्लाह आपको जजाए खैर दे। फिर यही कहते हैं कि जब हमें वहां लाहौर के करीब लेकर गया और फांसी का फंदा हमें देना था, तो ऐसे मौके पर जेलर आकर ये कहता है, आपके लिए फांसी का फंदा तय हो चुका है। आगे सुनिए क्या इनकी कारगुजारी है और क्या ये कहते हैं कि जब इनको फांसी पर लटकाए जाने की सजा सुनाई गई, तो एक दूसरे को गले मिल रहे हैं, मुबारकबादियां दे रहे हैं, मुबारक हो कि अल्लाह से मिलने का वक्त आ गया। यही वक्त का इंतजार था हमें, आज फांसी के बंधन पर लटकाया जाएगा तो मैं मेरे रब से मुलाकात करूं, खुशियां मना रहे हैं। अंग्रेज जेलर देखता है कि ये लोग तो खुशियां मना रहे हैं और अपने आका से जाकर कहता है कि ये लोग तो जेल में खुशियां मना रहे हैं, कहा इनकी फांसी की सजा खत्म कर दी जाए, लेकिन उनको इसकी इत्तला न दी जाए। इधर इन उलमाए किराम का हाल तो ये था, हजरत जाफर थानेसी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं सुबह उठा और मेरे सामने एक दरख्त था, उस दरख्त के पत्ते मैंने रोजे की नीयत से उस दरख्त के पत्तों को खाकर सैर कर लिया, ताकि अगर अल्लाह से मेरी मुलाकात हो तो रोजे की हालत में हो। लेकिन जेलर नहीं आ रहा है, अभी नहीं आया, रात हो गई, शाम हो गई, मगरिब का वक्त हो गया। तो ऐसे वक्त में जब मगरिब का वक्त हो गया तो मेरे सामने एक दरख्त था, एक दरख्त का पत्ता तोड़ा और इफ्तार की नीयत से मैंने इफ्तार कर लिया। ये जेल में यह हाल था और इस तरीके की उनकी अपनी कुर्बानियां थी, और इन कुर्बानियों के साथ ये मुल्क आजाद हुआ है और ये मुल्क आज भी ऐसी कुर्बानियां तलब करता है। और अगर हम इन कुर्बानियों को नहीं पेश करेंगे और मामूली कोरोना के हालात से घबरा जाएंगे, नमाजें छोड़ देंगे और हम अपने अल्लाह से ताल्लुक को खत्म कर लेंगे, तो अंदाजा लगाइए हम कैसे जगह आजादी लड़ सकते हैं। वो लोग तो नमाजी भी थे, हाजी भी थे, कुरान की तिलावत करने वाले भी थे, जिक्र अज़कार करने वाले भी थे और अपने घरवार को लुटाने वाले भी थे। इन लुटाने वालों ने, घरवार दीन पर लुटाने वालों की बरकत से आज ये मुल्क जिंदा है और जिंदा रहेगा। और इस मुल्क की आजादी की खातिर आज भी मुसलमान आगे बढ़कर अपने इस मुल्क का झंडा संभालता है, किसी में ताकत नहीं है। लोग लड़ाना आसान समझते हैं, लड़ा दो हिंदू मुस्लिम के झगड़े करा दो, फसादात करा दो। और कुछ लोग जो मुनाफिक की पैदावार है, जो अंग्रेज की पैदावार है, ये कहते हैं कि ये मुल्क हमारा है, मुसलमानों का नहीं है। हम उनसे कहते हैं कि अगर तुम्हारा है तो तुम आकर तारीख सुनाओ, हमारा है तो हम तारीख सुनाते हैं, और लाल किला हमारी निशानी है, और इसी तरीके से कुतुब मीनार हमारी निशानी है, चार मीनार हमारी निशानी है, मैसूर हमारी निशानी है। आप जाकर देख लो, दिल्ली के गेट पर जाकर देख लो कि कितने नाम वहां पर हमारे शहीद होने वाले मुसलमानों के और उलमा के लिखे हुए हैं। असीर माल्टा, माल्टा की जेल में 4-4 किलोमीटर दूर तक आज भी उलमाए देवबंद की कब्रें हैं, जो ये कह रही है कि हम इस मुल्क की हिफाजत करते करते यहां दफन हो चुके हैं। ये कहते हैं मुल्क की हिफाजत।
और हम भी चाहते हैं आप सुन रहे हैं तो आपके दिल में भी आजादी के ख्याल और आजादी के पटाखे फूट रहे होंगे, लेकिन आजादी ऐसे नहीं मिलेगी। मैं मेरे तलबा से गुजारिश करता हूं, जो पढ़ रहे हैं वो पढ़िए, अपने कदम को आगे बढ़ाइए। मुल्क दो राय पर है, मुल्क में बेदीनी आम होने को है, मुल्क में जलालत और गुमराही फैलने को है। ऐसे वक्त में अपनी तालीम को रोकना ये बिल्कुल नामुनासिब है। कल आपको खड़े होना पड़ेगा हुसैन अहमद मदनी की याद दिलाने के लिए, कल आपको खड़ा होना पड़ेगा हजरत नानोतवी की याद दिलाने के लिए, कल आपको खड़े होना पड़ेगा रशीद अहमद गंगोई की याद दिलाने के लिए रहिमहुल्लाह अन्हु। उस वक्त क्या रूह दिखाओगे नबी के सामने? इसलिए जो पढ़ रहे हैं वो मेहनत से पढ़े, और जो पढ़ने का इरादा तर्क किए हैं वो अपने आप को पढ़ाने पढ़ने में लगाए, और जो पढ़ा रहे हैं वो एक एक बच्चे को अपना पेट का बच्चा समझकर पढ़ाए, उसकी तरबियत करें, और ऐसी तरबियत करें जैसे एक मुल्ला महमूद ने एक महमूदुल हसन की तरबियत की और उसे शेखुल हिंद बना दिया। इस तरबियत की जरूरत है। हालात को देखकर घबराने वाले नहीं हम, हालात को देखकर घबराने वाले नहीं हम, और तूफान को देखकर कश्ती से फिरने वाले नहीं हम, तूफान को देखकर कश्ती से फिरने वाले नहीं हम। यही तुझ में कितनी ताकत है, और ताकत और कुव्वत का इस्तेमाल करके बता दे, तेरे डर से भारत को छोड़ने वाले नहीं, तेरे डर से भारत को छोड़ने वाले नहीं हम। ये वतन हमारा था, हमारा है और हमारा रहेगा। यहीं की मिट्टी में हम पैदा हुए, यहीं की मिट्टी से, और आखिरी वक्त भी इसी मिट्टी में दफन होंगे। और अगर तिरंगा अगर हमारी मुकद्दर में है तो फिर ये तिरंगा हमारी कब्र की, हमारी कफन की पहचान होगा कि ये वही शख्स था कि जो मुल्क मिल्लत के लिए अपने आप को कुर्बान कर रहा था। ऐसे में अभी लॉकडाउन में कितने उलमा, कितने शुआरा और कितने बड़े अकाबरीन शहीद हो गए। तकरीबन उलमाए देवबंद में 500 के करीब उलमाए किराम कोरोना के महामारी में शहीद हो गए। आपने राहत इंदौरी को भी पढ़ा होगा, उसके भी कफन पर तिरंगा लहराया गया। हजरत मौलाना अब्दुल रज्जाक साहब भोपाली रहमतुल्लाह अलैह, उनका जनाजा निकला, वो भी आजादी में मुल्क की आजादी के में हिस्सा लेने वाले थे, उनके भी कफन को तिरंगा दिया गया। ऐसे कई उलमाए किराम हैं जिन्होंने इस तरीके के अपनी कुर्बानियां देकर अपने आप को मुल्क और मिल्लत के बचाने के लिए लगाया है। और जो लोग आए हैं, जो नौजवान हैं और जो बेरा देगांव पाटन वगैरह से आए हैं, मेरी उनसे इल्तिमास और दरखास्त है, ये जो कुर्बानियां आपने सुनी हैं, इस कुर्बानियों को देना मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। सुनकर चले जाना नहीं, और उसके लिए पहले अल्लाह से ताल्लुक, और दूसरा काम आपस में इत्तेहाद, और तीसरा काम अपनी कौम और अपनी मुल्क और मिल्लत को बचाना, और हर शख्स को खुशहाल रखना, अमन अमान की फिजा को कायम करना। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई भाइयों में कोई नफरत का भेदभाव नहीं, और ऐसे नफरत के भेदभाव करने वालों को सबक सिखाना ये वक्त का अहम तरीन तकाजा है। इन्हीं चंद बातों के साथ यकीनन आपका वक्त काफी दिया हूं, लेकिन ये मेरे दिल का दर्द था और मैंने आपके सामने सुनाया, और सुनाना मेरी अपनी जिम्मेदारी थी। इसलिए कि जब आते हैं आप दारुल उलूम में तो कुछ ना कुछ ये सोच कर आते हैं कि हम यहाँ से सीख कर जाएंगे, तो इसी जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए मैंने अपनी जिम्मेदारी निभाई है और आप तक पैगाम पहुंचाया है। अभी बहुत तवील कुर्बानियां हैं, वक्त काफी लगेगा, कई दिनों तक सुनाते रहे तो खत्म नहीं होगा। ये चंद कुर्बानियां चंद लोगों की सुनाई गई है, अब यही काफी समझता हूँ। आइंदा मौका मिला और जिंदगी मिलेगी तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर इस मुल्क मिल्लत की आजादी के लिए जिन्होंने कुर्बानियां दी है उनकी कुर्बानियां पेश की जाएगी। इसी पर मैं तमाम अपने आए हुए उलमाए किराम और बेला देगांव पाटन और सांगड़ी बेदोड़ा सिरसल्ला वगैरह से आए हुए तमाम हजरात का मशकूर हूँ, ममनून हूँ, और फिर आगे भी दावत देता हूँ कि आप मुल्क मिल्लत के लिए कभी ऐसा प्रोग्राम हो रहा है तो इस प्रोग्रामों में शरीक होंगे तो आपको ये चीजें मिलेगी, आप ये सीखने को आपको मिलेगा, और जब आप सीखेंगे तो मुल्क और मिल्लत के लिए कुर्बान होने का आपका जी चाहेगा, वरना जिधर आपका रुख वो लोग लेकर चलना चाहते हैं उधर चल पड़ेंगे, और ये कहेंगे कि फुला साहब कुर्बानी दी, बस फुला साहब का नाम हो रहा है। तो आइंदा भी जब कभी भी मुल्क और मिल्लत के लिए आप
आपको कुर्बानी देना पड़े, वक्त देना पड़े, जान देना पड़े, माल देना पड़े, उसके लिए तैयार रहे और यही हमारा मकसद है और इसी मकसद को लेकर हम तमाम साथियों के साथ चलना चाहते हैं और इसी रुख की तरफ हम ले जाना चाहते हैं, यही हमारी ख्वाहिश और तमन्ना है। अल्लाह ताला हमारे आज के इस इजलास को कबूल फरमाए और हमारे उलमा इकराम जो शहीद हुए हैं अल्लाह ताला उनकी कब्रों को नूर से मुनव्वर फरमाए, यकीनन वो तो जन्नत में पहुंच गए, उनका ठिकाना तो जन्नत है। और अल्लाह ताला तमाम मदारिस को फिर से तालीम के लिए, स्कूलों को, मदारिस को खोल दे और इस मदरसे की भी ताकिया कियामत अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए और इस मदरसे में ऐसे उलमा और ऐसे जियालों को अल्लाह ताला पैदा फरमाए के जो जियाले वक्त की जरूरत को महसूस करते हुए अपना तन मन धन देने के लिए तैयार हो, यही हमारी ख्वाहिश, यही हमारा जज्बा और यही हमारी तमन्ना है। लिए फिरती है बुलबुल चोंच में गुल, लिए फिरती है बुलबुल चोंच में गुल, शहीद नास की दुर्बत का वाहिल दावाना।